को 6,000 मिलने हैं या 12,000 मिलने हैं। एहसास की ये राय थी कि 12,000 एक आदमी को दिया जाए, यकमुश्त दिया जाए 4 महीने का या 3 महीने का, जबकि वहां ऐसी भी राय थी कि 2 किस्तों में दिया जाए ताकि लोग उसे एकदम खत्म न कर लें। इसका फैसला कल कैबिनेट में होगा। बाकी कल कैबिनेट में काफी अहम फैसले होंगे, उसके बाद इस पर रोशनी डाली जा सके। सर के ये बताइएगा कि जिस तरह की सूरत-ए-हाल बन रही है, अवाम फिर भी बाज नहीं आती, क्या ये कर्फ्यू की तरफ जाएगी? देखें, कोई कर्फ्यू की तरफ नहीं जाएगी, कोई कर्फ्यू नहीं लगना चाहिए। जो लोग एहतियात बरत रहे हैं वो कौम की खिदमत कर रहे हैं, अपने आप को भी बचाएं, मुल्क को बचाएं, कौम को बचाएं। अभी पाकिस्तान में ऐसे खतरनाक हालात नहीं है जैसे खुदा न खास्ता अमेरिका में, इटली, स्पेन में या ईरान में हो गए हैं। अभी पाकिस्तान में हालात कंट्रोल में हैं, लेकिन पाकिस्तान रेलवे ने किसी नामसद हालात के पेश नज़र, अगर खुदा न खास्ता ये 15 दिन बड़े अहम हैं, अगर इन 15 दिनों में ये वबा तूल नहीं पकड़ती, अगर ये मुजी मर्ज इस 15 दिनों में ज्यादा नहीं फैलती, तो मुझे यकीन है कि ये दम तोड़ती चली जाएगी। ये 15 दिन बड़े अहम हैं, इसलिए पाकिस्तान रेलवे के 570 रेलवे स्टेशन, 65 अस्पताल और डिस्पेंसरियां और 7 बड़े अस्पताल स्टेशनों पर किसी ऐसी नागहानी आफत के लिए तैयार हैं। थैंक यू। कि एक तरफ तो पूरे मुल्क में रेलवे भी रोक दी गई है, बाकी हर चीज भी रोक दी गई है, डिपार्टमेंट बंद है, कैरेज फैक्ट्री क्यों नहीं बंद हो सकी? कैरेज फैक्ट्री में हम अपनी ठीक कर रहे हैं, सारी सनतें चल रही हैं और हम उनको हिफाजती जो कुछ कर सकते हैं वो दे रहे हैं, क्योंकि ये फैसला प्राइम मिनिस्टर कर सकता है, एक रेलवे मिनिस्टर नहीं कर सकता। सारी फैक्ट्रियां मुल्क में चल रही हैं और बाकी फैक्ट्रियां भी 2-3 दिन में दूसरे मुल्क यानी दूसरी प्राइवेट इंडस्ट्री भी 2-3 दिन या हफ्ते तक खुल जाएगी। थैंक यू। बस अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह की मर्जी है। आपकी वजह से सारा मेला लगा, वरना तो दूर दूर आपको खड़ा होना चाहिए। इस मुश्किल तरीन टाइम पे अवामी नुमाइंदों के बारे में लोग पूछ रहे हैं कि वो कहा है, सिवाय राशिद शफीक के और कोई नजर नहीं आ रहा। हम यही हैं, लाल हवेली में है, सुबह शाम लाल हवेली में। पिंडी की आवाज है, आप कहते हैं मैं पिंडी की आवाज हूँ, लेकिन पिंडी के साफी जो है हुकूमत ने ऐलान करदा जो किट्स हैं उसके हवाले से अभी तक कोई अमल दरामद नहीं। अच्छा, मैं अगली इस इतवार तक आपको सबको किट्स पहुंचाऊंगा। थैंक यू। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद मीडिया से बातचीत कर रहे थे। मौजूदा हालात के पेश नज़र उनका कहना था कि फ्रेट ट्रेनें चल रही हैं, 65 रेलवे के अस्पताल और डिस्पेंसरियाँ वक्फ कर दी गई हैं मुतासरा अफराद की मदद के लिए कोरोना वायरस के इस वबा के पेश नज़र, और 570 रेलवे स्टेशन पर भी करंतना के इंतजाम किए गए हैं। और जैसा कि आपके इल्म में है कि मुसाफिर ट्रेनों की बड़ी जो तादाद है वो अब ख़त्म कर दी गई है, बंद कर दी गई।